What does it mean to be happy? 'Cause it looks like we all don't know. Glass half full or empty. Man, we just putting on a show. Try to look to the heavens to tell us things that we beg to know. गाइस फाइनली नाश्ता हो चुका है और हम बाहर निकल चुके हैं। नाश्ता हो चुका है तो गाइस ये कैंप कहाँ ले जा रहा है देख पागल ले यार पागल लोग गाँव में। ठीक है तो गाइस थंबनेल के लिए कैंप इधर उधर ले ठीक है। तो गाइस देख सकते हैं पीछे व्यू कैंप अच्छे भागते ये यार फोटो वीडियो जो भी शूट कर रहा है गांव वाले क्या गांव वाले पापा होंगे गांव ये जाली लगा के अंदर